Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to the Canto Publishers video lessons. Before starting the lesson, dear students, you must have with you Class 6 English textbook and resource pack. Resource pack is for parents and teachers' guidance. You can also download it from Canto Publishers official website. Today we are going to start our lesson from Unit 6, Trip to Sharda, Azad Kashmir. SLOs of this lesson are: use critical thinking to respond to the text and explore causes and consequences of a problem and various solutions. Transfer the written text to a diagram, chart or closed paragraph. Dear student, in this lesson we are going to start the unit number 6. We will read the text of this unit in this lesson today. As you can see the picture here, a beautiful valley of Kashmir. The area name is Sharda. You can see the lush green meadows here, the wooden houses, beautiful scenery, the water here, the hills, green hills. So much beauty you can see. So this unit is about a trip to Sharda, Azad Kashmir. And the text of this unit is in dialogue form. A conversation between a father or a girl. Let's see what happened in this unit. But first, we will have a warm-up activity. First, what places do you think these pictures refer to? In pictures ko dekh ke kya lagta hai ki ye pictures aapko kya cheez dikha rahi hai? In pictures mein kya dikhai de raha aapko? Kis cheez ki taraf refer kar rahi hai? Have you ever been to these areas of Pakistan? Kya aap kabhi Pakistan ke in areas mein gaye, hilly areas mein? Page number 62 of your textbook, as I told you, this text is in dialogue form, a conversation between a girl and a father. Let's read from here. One day when Sadaf returned from school, she looked very excited and happy. Sadaf says, our school has arranged an educational and recreational trip on Saturday to Sharda, Azad Kashmir. Can I go, please? These are the words of Sadaf. She is talking to her father about the educational and recreational trip to Sharda, Azad Kashmir. Recreational means those activity which people do for fun, for enjoyment. So, recreational activities kaun si hoti hain jo hum fun ya enjoyment ke liye karte hain. To ye trip bhi usi purpose ke liye tha. और सदफ अपने फादर से पूछ रही है, क्या वो जा सकती है शारदा के ट्रिप पे, जो कि एक एजुकेशनल और रिक्रिएशनल ट्रिप है. फादर सेज दैट इज वेरी नाइस, ऑफ कोर्स यू कैन गो, सच विजिट्स हेल्प स्टूडेंट टू एक्सप्लोर एंड लर्न अबाउट देयर कंट्री. फादर क्या कहते हैं कि इट्स वेरी नाइस, शी कैन गो एंड एक्सप्लोर, कहते हैं टू न्यू अबाउट न्यू थिंग्स और डिस्कवर न्यू थिंग्स. अबाउट व्हाट? यस, अबाउट कंट्री. Sadaf says, at least I would learn where it is. Father says, Sharda is a small town in the Neelam district in Azad Kashmir, Pakistan. It is one of the two tehsils of Neelam district and it's reputed to be the most beautiful spot of the Neelam Valley. Reputed means supposed or said about it. Samjha jata hai sabse khubsurat spot Neelam Valley ka, Sharda. It is located on the banks of the Neelam River at an altitude of 1981, about 136 kilometers northeast of Muzaffarabad, Azad Jammu and Kashmir. और ये कहां पर वाक्य है? Banks of Neelam Valley. Banks कहते हैं किनारे को, दरिया के किनारे को. At an altitude. Altitude कहते हैं ऊंचाई पे. कितनी ऊंचाई है इसकी? 1981 एंड अबाउट 136 किलोमीटर्स नॉर्थ ईस्ट मुजफ्फराबाद, आजाद जम्मू एंड कश्मीर. सदफ सेज, यस, आवर टीचर टोल्ड अस दैट इट हैज अ कैप्टिवेटिंग लैंडस्केप विद नंबरियस स्प्रिंग्स एंड हिल स्लाइड्स कवर्ड विद ट्रीज. कैप्टिवेटिंग मीन्स हियर वेरी अट्रैक्टिव.
So the says in these lines here कि इनकी टीचर ने उनको बताया है कि बहुत खूबसूरत अट्रैक्टिव लैंडस्केप है जो कि न्यूमेरियस स्प्रिंग्स एंड हिल साइड्स कवर्ड विद ट्रीज. बहुत बड़ा इलाका है जिसमें हिल स्लाइड्स और ट्रीज हैं. फादर सेज शारदी एंड नारदी आर टू माउंटेन पीक्स ओवरलुकिंग द वैली. हाउएवर द विलेज इज मोर फेमस फॉर इट्स एंशियंट शारदा यूनिवर्सिटी नोन टू बी अ प्रोमिनेंट इंस्टीट्यूशन ऑफ एशिया इन द बुद्धिस्ट इरा. पीक्स कहते हैं चट्टानों को, ऊंची हिल्स को. शारदी और नारदी के टू हाइएस्ट पीक्स हैं इस वैली में. और इनका सबसे जो फेमस क्या है, गांव है, एंशियंट शारदा यूनिवर्सिटी है वहां पर. प्रोमिनेंट इंस्टीट्यूशन है एशिया का जो कि बुद्धिस्ट इरा. इरा कहते हैं जमाना या दौर को. तो ये गांव किस चीज के लिए मशहूर है, एक पुरानी एंशियंट कहते हैं कदीम को, एक एंशियंट शारदा यूनिवर्सिटी के लिए मशहूर है जो कि एक प्रोमिनेंट इंस्टीट्यूशन है एशिया का इन द बुद्धिस्ट एरा. इट वॉज वंस द सेंटर ऑफ द स्पिरिचुअल एजुकेशन फॉर बुद्धिस्ट एंड हिंदूज. स्पिरिचुअल रूहानी तालीम के तौर पर जो है ये सेंटर माना जाता था बुद्धिस्ट और हिंदूज के लिए. सदफ, वाओ, दिस साउंड्स फैबुलस. आई वॉन्टर इफ यू कुड गिव मी द हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ शारदा. वो कहती है कि मैं चाहती हूं आप मुझे हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ शारदा के बारे में बताएं. फादर सेज द रूइंस ऑफ द फेमस टेम्पल एंड हिंदू पिलग्रिमेज साइट शारदा पीठ कॉमनली नोन एज द यूनिवर्सिटी ऑफ शारदा इज डेडिकेटेड टू द गॉडेस ऑफ शारदा हु रिप्रेजेंट लर्निंग. इट इज सिचुएटेड इन दिस टाउन. द रूइंस ऑफ, बाकियात जो है चीजें बाकी रह जाती हैं, पीछे रह जाती हैं. वो क्या है, किस चीज की बाकियात पीछे रह गई थी, फेमस टेम्पल. टेम्पल कहते हैं मंदिर को जहां पर हिंदू क्या है पूजा वगैरह करते थे. साइट शारदा कॉमनली नोन एज द यूनिवर्सिटी ऑफ शारदा जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ शारदा के नाम पे जानी जाती थी इज डेडिकेटेड टू द गॉडेस शारदा. गॉडेस एक देवी शारदा को डेडिकेट की गई थी, उसके नाम की गई थी. नाम करना किसी, और गॉडेस शारदा क्या रिप्रेजेंट करती थी, लर्निंग को. जो यूनिवर्सिटी शारदा थी वो किसके नाम की गई थी, एक देवी थी शारदा जो के रिप्रेजेंट करती थी लर्निंग, तालीम को, सीखने को. इट इज सिचुएटेड इन दिस टाउन, जो के ये यूनिवर्सिटी जो है कहां पर वाकया थी, इसी टाउन में. अदर हिस्टोरिकल साइट्स इन द टाउन इंक्लूड द शारदा फोर्ट एंड किशन घाटी. इट वॉज अ बुद्धिस्ट एंड हिंदू प्लेस ऑफ लर्निंग फॉर सेंचुरीज. सदियों तक जो थी लर्निंग के लिए मशहूर थी बुद्धिस्ट और हिंदू लोगों के लिए. कौन कौन सी जगह है, शारदा फोर्ट, शारदा का किला एंड किशन घाटी. द शारदा स्क्रिप्ट वॉज डिवेलप हेयर इन द 9th century. शारदा स्क्रिप्ट जो है कहां पर बनाया गया था, डिवेलप कहां हुआ था, 9th century में. Then Sadaf says, I believe the presence of these ruins in Sharda provides special attraction for the people interested in archaeology and history. फिर Sadaf कहती है कि मुझे यकीन है कि इन Sharda University या Valley की जो ruins हैं, ruins कहते हैं जो चीजें तबाह होने के बाद, जो उसका architecture तबाह होने के बाद जो जगह बाकी रह गई थी और बाकी उस culture की चीजें, उनकी मौजूदगी किस चीज के लिए अट्रैक्शन, किन लोगों के लिए इंट्रैक्शन है, कबाइस है, आर्कियोलॉजी में जो इंटरेस्ट रखते हैं और हिस्ट्री में. आर्कियोलॉजी कहते हैं स्टडी ऑफ ह्यूमन हिस्ट्री. आर्कियोलॉजिस्ट क्या होते हैं, वो स्टडी करते हैं ह्यूमन हिस्ट्री की थ्रू द कल्चर. जो चीजें बाकी रह जाती हैं उनको स्टडी करके उन कल्चर का पता लगाते हैं, उनके बारे में और रिसर्च करते हैं. फादर सेज यस इट डज. द शारदा यूनिवर्सिटी वाज एक्चुअली डिसिमिनेटिंग नॉलेज समवेयर अराउंड द 9th century. इट इज दस इंटरेस्टिंग टू नो हाउ द यूनिवर्सिटीज फिजिकल स्ट्रक्चर हैज सर्वाइव्ड थ्रू मोर देन मिलेनियम. यहां पर डिसिमिनेटिंग का मतलब है स्प्रेडिंग नॉलेज,
तो फादर का क्या जवाब है कि हाँ बिल्कुल अट्रैक्शन है उनके लिए. द शारदा यूनिवर्सिटी वॉज एक्टिवली डिसमिनेटिंग नॉलेज समवेयर अराउंड द 9th century. शारदा यूनिवर्सिटी क्या है? इलम फैलाने का जरिया था 9th century में. इट इज द इंटरेस्टिंग टू नो हाउ द यूनिवर्सिटी फिजिकल स्ट्रक्चर है सर्वाइव थ्रू मोर देन मिलेनियम, कि इतनी सदियों के बाद जो है फिर भी यूनिवर्सिटी का जो स्ट्रक्चर है वो क्या है, सर्वाइव कर दिया, बाकी कैसे रह गया. ऑल्दो द यूनिवर्सिटी बिल्डिंग इज नॉट इंटैक्ट. इंटैक्ट मतलब अब वैसी नहीं है, कोलैप्स कर रही है, वैसी जो है स्ट्रांग नहीं है पहले की तरह. सम स्ट्रक्चर्स आर स्टिल स्टैंडिंग, लेकिन अभी भी जो उसका कुछ स्ट्रक्चर है वो खड़ा हुआ है. इंटैक्ट का हम मतलब लेंगे बरकरार को, मतलब अभी तक जो है कुछ बिल्डिंग है उसकी बरकरार नहीं है, कुछ टूट फूट गई और कोई जो स्ट्रक्चर है वो अभी तक खड़ा है. दिस इज इंडीड अ मार्वल इन इट्स ओन रिस्पेक्ट. मार्वल का क्या मतलब है यहां पर? एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, जिसको हम कहेंगे गैर मामूली, स्पेशल. इन इट्स ओन रिस्पेक्ट, तो ये यूनिवर्सिटी क्या है, अपने आप में एक बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज है. दिस इज सो बिकॉज देर आर हार्डली एनी बिल्डिंग इन द वर्ल्ड विच हैव सर्वाइव दैट लॉन्ग. ये इसलिए क्योंकि दुनिया में बहुत कम ही ऐसी बिल्डिंग्स होंगी जो अभी तक जो है थोड़ी बहुत ठीक है या सर्वाइव किया उन्होंने. मोर ओवर द यूनिवर्सिटी आर्किटेक्चर सीम्स टू बी वेरी मॉडर्न इन टर्म्स ऑफ द टाइम ड्यूरिंग विच इट वॉज बिल्ड. लेकिन इसका जो आर्किटेक्चर है इस यूनिवर्सिटी का, जो इसका ढांचा है दिखने में जो जैसी है, वो बिल्कुल मॉडर्न क्या है, मॉडर्न टर्म्स के मुताबिक है, अकॉर्डिंग टू मॉडर्न टाइम है जिस तरीके से ये बिल्डिंग बनाई गई थी. सदर सेज हाउ वेरी एस्टॉनिशिंग, टेल मी मोर डियर फादर. हेयर द एस्टॉनिशिंग मीन्स मेस्मराइजिंग विच अमेजेस यू. फादर सेज शारदा यूनिवर्सिटी वॉज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट सीट्स ऑफ लर्निंग एंड मिस्टिसिज्म इन साउथ एशिया इन इट्स हेयडे, वेयर बिसाइड्स रिलीजन, फिलोसफी, कंटेम्पररी लिटरेचर अलॉन्ग विद astronomy and logic were taught by monks who had spent their lives in scholastic pursuits. Sharda University kis cheez ke liye important thi? Seats of learning and mysticism. Mysticism kehte hain tasawwuf ko. Tasawwuf kis se nikla hai? Sufi se. Spiritual ideals ko padha jata tha in South Asia in its heyday. उस जमाने में, वेयर बिसाइड्स रिलीजन, फिलोसफी, कंटेम्प्ररी लिटरेचर. कंटेम्प्ररी लिटरेचर वो जो उस दौर के मुताबिक था और उस दौर के लिए था, विच बिलोंग टू इट्स ऑन एरा और टाइम. अलोंग विद एस्ट्रोनॉमी और लॉजिक वर टॉट बाय मॉन्क्स. मॉन्क्स कहते हैं रिलीजियस मैन को, हु हैड स्पेंड देयर लाइव्स इन स्कॉलिस्टिक परसूट्स. स्कॉलिस्टिक परसूट्स का मतलब है ऐसी चीजों को सर्च करने में लगे हुए थे जो स्कूल्स से रिलेटेड थी. स्कॉलिस्टिक मींस रिलेटेड टू स्कूल्स. और एजुकेशन एंड परसूट मींस टू सर्च और ट्राई. लॉजिक और एस्ट्रोनॉमी भी वहां के रिलीजियस मॉन्क जो थे, रिलीजियस पर्सन जो थे वो पढ़ाते थे, और उनकी सारी उम्र जो थी वो इसी चीज को फाइंड आउट या सर्च करने में लगे रहे. सदर सेज आई एम श्योर द प्लेजर ऑफ विजिटिंग दिस आर्किटेक्चर वुड बी डबल विद द नॉलेज ऑफ इट्स हिस्टोरिकल बैकग्राउंड यू हैव प्रोवाइडेड. वो कहती है कि इस जगह को विजिट करने में और भी मजा आएगा क्योंकि इसका आर्किटेक्चर बहुत जबरदस्त है और इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड भी जो आपने मुझे बताया है. फादर सेज यू विल बी मेस्मराइज्ड वंस यू विजिट द शारदा यूनिवर्सिटी रूइंस. मेस्मराइज्ड कहते हैं जब एक बंदा एकदम सकते में आ जाता है, मतलब कोई खूबसूरत चीज देखकर. वो कहते हैं कि जब आप शारदा यूनिवर्सिटी की बाकियात जब आप देखेंगी, बची हुई आर्किटेक्चर, उसका बिल्डिंग और बाकी चीजें देखेंगी, तो आप क्या हो जाएंगी, मेस्मराइज हो जाएंगी. यू विल फील ट्रांसपोर्टेड 1000 years back to the days when the university was still active. आप जो है उसको देख के 1000 साल पहले चली जाएंगी जब यूनिवर्सिटी क्या थी, एक्टिव थी.
You will be able to imagine the scholars and monks of the days still busy their studies and prayers. Although the temple of Sharda lays bare today, yet it is not hard to imagine all this while you are standing inside the structure. It is indeed a gem of place for tourists. So what he said, his father said, that you will be mesmerized when you will see the Sharda University ruins, and you will imagine the monks and the students busy in their studies and praying. And वो ये भी कहते हैं कि जो शारदा का जो टेम्पल है वो बहुत मुश्किल से खड़ा है, क्योंकि उसकी जो बिल्डिंग है वो बहुत ज्यादा पुरानी हो चुकी है. और अ जेम ऑफ अ प्लेस फॉर टूरिस्ट, एक बहुत कीमती, जेम कहते हैं कीमती पत्थर को, क्या है, जेम है, बिल्कुल बहुत प्रेशियस है टूरिस्ट के लिए जगह, क्योंकि टूरिस्ट जो है बिल्कुल ऐसी हिस्टोरिकल और एंशियंट प्लेसेस देखना पसंद करते हैं. सदफ सेज आई कांट वेंट टू सी इट. Father says, I can't wait to see it. Father says, Sharda University is located at a relatively high altitude. It is never lets the hot weather bother the visitors. However, the earthquake of 2005 left the place in a very bad condition. वो ये कहते हैं कि Sharda University कहाँ पर है? बहुत ऊंचाई पर वाक्य है, और it never lets the hot weather bother the visitors. और ये विजिटर्स को गर्मी के बारे में परेशान नहीं होने देती. और 2005 के जलजले ने जो इसकी हालत बहुत खराब कर दी है. लैक ऑफ मेंटेनेंस इज अनदर रीजन व्हाई दिस इंपॉर्टेंट लैंडमार्क लेज इन ड्यून्स टुडे. लैक ऑफ मेंटेनेंस मतलब इसका ख्याल नहीं रखा गया प्रॉपर तरीके से, मेंटेनेंस, इसकी देखभाल नहीं की गई. तो देखभाल ना रखना भी एक रीजन है कि ये जो लैंडमार्क, ये जो बहुत इंपॉर्टेंट जगह जो है, ये इन रियूज टूडे जो कि तबाह हो चुकी है देखभाल ना होने की वजह से. एज सच इट इज इन अर्जेंट नीड ऑफ रेस्टोरेशन. और बहुत सख्त जरूरत है इसकी बिल्डिंग को रेस्टोरेशन, दोबारा से इसको रेनोवेट करने की, इसको ख्याल करने की और इसको दोबारा से ठीक करने की बहुत सख्त जरूरत है. वंस द रेस्टोरेशन प्रोसेस टेक्स प्लेस, देयर इज नो डाउट इट विल स्टार्ट अट्रैक्टिंग लोकल इंटरनेशनल टूरिस्ट अलाइक हु विल बी मार्वल्ड बाय इट. और जब अगर इसे रेस्टोरेट किया जाएगा, इसको दोबारा से ठीक कर दिया जाए, तो इसमें कोई शक नहीं कि ये लोकल और इंटरनेशनल दोनों टूरिस्ट को दोबारा अपनी तरफ मार्वल पाए, दोबारा से ये लोग अट्रैक्ट हो जाएंगे, सरप्राइज्ड होंगे, अमेज्ड होंगे इसकी खूबसूरती से. यू टू डियर सदफ विल बी मार्वल्ड वंस यू विजिट द लॉस्ट ट्रेजर ऑफ पाकिस्तान. और वो क्या कहते हैं सदफ को, कि तुम खुद भी मार्वल्ड, हैरान हो जाओगे, यू विल बी सरप्राइज्ड, अमेज्ड, जब ट्रेजर, ये पाकिस्तान का जो है खोया हुआ खजाने की तरह है, बहुत खूबसूरत है और क्या है, कदीम है, तो तुम इसको देखकर हैरान हो जाओगी. सदफ सेज थैंक यू सो मच फादर फॉर ऑल द यूजफुल इंफॉर्मेशन. आई विल शेयर ऑल द डिटेल्स विद माय क्लासमेट्स टू. फादर सेज डोंट फॉरगेट टू टेक अलॉन्ग योर कैमरा माय डियर एंड हैव अ स्प्लेंडेड टाइम, स्प्लेंडेड ग्रेट टाइम. So, इस सबक में हमने क्या पढ़ा, शारदा की जगह के बारे में पढ़ा, इसकी खूबसूरती के बारे में, और कितनी कदीम है, कितने साल पुरानी है, हजार साल पुरानी है. सदफ के फादर ने बहुत यूजफुल इंफॉर्मेशन दी शारदा यूनिवर्सिटी के बारे में और शारदा हिल्स के बारे में, उस पूरे इलाके का एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड दिया. और इस सबक के साथ साथ हमें भी शारदा के बारे में बहुत सी मालूमात हासिल हो गई, जो कि एक खूबसूरत जगह है जहां पर मेंटेनेंस की जरूरत है. अगर उसे उसकी सही तौर पर मेंटेनेंस की जाए, उसको रिस्टोरेट किया जाए, तो क्या होगा, बहुत से लोकल और इंटरनेशनल टूरिस्ट जो है अट्रैक्ट हो सकते हैं दोबारा इस खूबसूरती की तरफ. डियर स्टूडेंट्स, यू कैन फाइंड द मीनिंग ऑफ द डिफिकल्ट वर्ड्स हेयर इन द वर्ड बैंक. लेट्स डू द एक्सरसाइज, पेज नंबर 65. इट्स योर होम टास्क. You have to give the answer of these questions here. Question number one, do you know where Sharda University is situated? This is given in your text. You can find it there. Name another ancient city that you have heard about. Koi aur ancient city, koi aisa kadeem shahar batayein jiska naam aapne suna ho. What do you know about Sharda? Aapko Sharda ke baare mein kya pata hai? Pakistan has many heritage sites
But unfortunately, they are being neglected. Explore the causes and consequences of the problem and propose various solutions. Pakistan ke paas jo hai bahut sari jo khoobsurat jagahein hain jo ke बदकिस्मती से क्या है निग्लेक्ट उनको क्या है इग्नोर किया गया उसकी मेंटेनेंस नहीं की जाती उसकी देखभाल नहीं की जाती. एक्सप्लोर द कॉजेज एंड कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ द प्रॉब्लम एंड प्रपोज वेरियस सॉल्यूशन. आपने जो है इन हालात का जायजा लेना है और बताना है कि क्या वजह है कि इनको निग्लेक्ट किया जा रहा है इन साइट्स को ब्यूटीफुल साइट्स को और आपने इसका जो है सॉल्यूशन भी बताना है कि किस तरह हम इन ब्यूटीफुल साइट्स की जो है मेंटेनेंस कर सकते हैं इसको जो है देखभाल करके और अट्रैक्टिव और खूबसूरत बना सकते हैं. क्वेश्चन नंबर 5 द कॉन्टेक्स्ट इज इन द फॉर्म ऑफ डायलॉग राइट इट एज अ शॉर्ट नैरेटिव डिस्क्राइबिंग इवेंट इन द सिक्वेंशियल ऑर्डर. डायलॉग फॉर्म में आपने इसको स्टोरी के शक्ल में लिखना है. नैरेटिव शॉर्ट नैरेटिव शॉर्ट स्टोरी की फॉर्म में लिखना आपने. एज अ थर्ड पर्सन ही शी देम दे थर्ड पर्सन प्रोनाउन आपने यूज करके इसको शॉर्ट स्टोरी की शक्ल में आपने जितने भी इवेंट्स हैं डिस्क्राइब करने हैं. सिक्वेंशियल ऑर्डर एक सीक्वेंस में हो. पहले आपने क्या लिखना है फिर उसके बाद जो है पहले सदफ और उसका फादर का इंट्रोडक्शन देना है फिर आपने ये बताना है कि सदफ वॉन्टेड टू गो टू स्वीप फॉर एजुकेशनल एंड रिक्रिएशनल पर्पज एंड शी वेंट टू हिज फादर एंड आस्क फॉर हिज परमिशन फॉर द ट्रिप एंड देन शी आस्क अबाउट द शारदा and his father gave her information the historical background about the valley. You can write like this. Section B close exercise fill in the blanks with words from text. आपने क्या करना है ये सारा जो है ये paragraph आपके text से ही दिया गया है आप text को जो है reread करें और ये सारे blanks आपने fill करने हैं. The news of the yes Sharda temple एंड हिंदू पिलग्रिमेज. अब आपने जो है यहां पर जितने भी ब्लैंक्स हैं यू हैव टू फिल इट योर सेल्फ. ये आपके टेक्स्ट से ही दिए गए हैं आपने क्या करना है बस उसको दोबारा से रीड करना है और ये आपका होम टास्क है. आई होप कि आप अपना होमवर्क जरूर करेंगे. टिल नेक्स्ट लेसन अल्लाह हाफिज एंड थैंक यू.